सुंदर तृप्तिर अवसाद ना जिते देखुले नुआ लगे नुआ नुआ और सुंदर सुंदर स्थान को जिते देखले भी आउर थे देखा मन पे खोजिबारे मजा जहा पाइबारे मिले ना। तो आपण मैंने निश्चित भाव में जगह टी उपभोग करेंगे और यही प्रकृतिर गंता घर केमती लगुच निश्चित भाव में कमेंट कर। धन्यवाद। जय जगन्नाथ।